हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। यदि आप एक यूट्यूबर के साथ साथ इंस्टाग्राम यूजर हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल होने वाला है, क्योंकि अभी इंस्टाग्राम यूजर के साथ काफ़ी प्रॉब्लम आ रहा है। क्योंकि जब वो इंस्टाग्राम पे रील्स क्रिएट करते हैं, देन उस रील्स को इंस्टाग्राम ड्राफ्ट में सेव करते हैं और दोबारा जब आप ड्राफ्ट के उस वीडियो को ओपन करते हैं, एडिट करना चाहते हैं और अपलोड करना चाहते हैं, तो आपका सेव किया हुआ उस रील्स का साउंड जो है गायब रहता है, म्यूट रहता है, तो आपको बहुत प्रॉब्लम होता है। ठीक है, मैं भी एक इंस्टाग्राम यूजर हूँ, मेरे साथ भी एक प्रॉब्लम क्रिएट हुआ, तो आई थिंक मैंने सोचा कि इसका कुछ ना कुछ उपाय तो करना ही पड़ेगा, क्योंकि काफ़ी मेहनत से शॉर्ट क्रिएट करते हैं और इंस्टाग्राम ड्राफ्ट में सेव कर देते हैं, लेकिन जब उसे दोबारा हम एडिट करना चाहते हैं, अपलोड करना चाहते हैं, तो साउंड ही गायब रहता है, तो इससे प्रॉब्लम होता है। तो आखिरकार इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझे मिल गया है, तो मैंने सोचा कि आप लोग तक शेयर कर दूं, इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूं। ठीक है, तो इस वीडियो के साथ आप लोग लास्ट तक बने रहिएगा, सब कुछ अच्छी तरह समझ में आ जाएगा। तो जो भी इंस्टाग्राम यूजर हैं उनके लिए ये वीडियो काफ़ी यूजफुल होने वाला है। साथ में जो यूट्यूब यूज करते हैं और इंस्टाग्राम अभी तक यूज नहीं करते हैं, उनके लिए भी ये वीडियो यूजफुल होने वाला है। तो इसके लिए आपको वीडियो के लास्ट में मैं कुछ टिप्स बताऊंगा, जिसे आपको देखना और समझना होगा। आगे जो अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिएगा, और जो नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो अब वीडियो को करते हैं शुरू। हेलो फ्रेंड्स, तो आपको फर्स्टली अपना इंस्टाग्राम अकाउंट ओपन करना है। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, मैंने अपना इंस्टाग्राम अकाउंट ओपन किया है। देन आपने जो रील्स क्रिएट करके ड्राफ्ट में सेव कर रखे हैं उसे ओपन कीजिए, जैसे कि मैं कर रहा हूँ। ठीक है, इसे ओपन करने के बाद एडिट के ऑप्शन पे क्लिक कीजिए, जैसे कि मैं कर रहा हूँ। एडिट के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद इसे प्ले करके देख रहा हूँ, तो इसका साउंड जो है गायब है। ठीक है, साउंड म्यूट है, साउंड कुछ है ही नहीं, तो प्रॉब्लम आ रहा है। तो इसे कैसे वापस लाएंगे, तो इसके लिए क्या करना होगा, तो यहाँ पे देखिए ऊपर जो म्यूजिक का आइकॉन है, इसके ऊपर क्लिक कीजिए, जैसे कि मैं कर रहा हूँ। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे कैमरा शो हो रहा है, जिसका साउंड बिल्कुल डाउन है, यानी कि म्यूट है। तो इसे स्क्रॉल करके आप ऊपर ले जाइए, यानी कि इसके साउंड को आप इंक्रीज कीजिए, बढ़ाइए। उसके बाद आप सेव कर दीजिए और इससे बाहर आ जाइए, और इसके बाद प्ले करके देखिए तो साउंड आ चुका है, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। दोबारा दूसरे रील्स को ओपन करते हैं जो ड्राफ्ट में सेव है, तो इसका भी साउंड गायब है, ऑडियो जो है गायब है, तो इसे भी दोबारा हमने वापस लाना है। तो ऊपर देखिए म्यूजिक का आइकॉन है, इसके ऊपर क्लिक कीजिए तो इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे देखिए कैमरा शो हो रहा है, तो यहाँ पे साउंड को इंक्रीज करना है, यानी कि इसे स्क्रॉल करके ऊपर ले जाइए तो इसका साउंड जो है इंक्रीज हो जाएगा। देन सेव कर दीजिए और इससे बाहर आ जाइए। फिर ड्राफ्ट में चलिए रील्स को ओपन करते हैं, जिसका साउंड हमने इंक्रीज किया था, तो इसे हमने ओपन किया है, आप लोग देख पा रहे होंगे। देन एडिट के ऑप्शन पे क्लिक कीजिए, तो ये रील्स को आप देख रहे होंगे सामने आ चुका है। तो इसे प्ले करके देखते हैं तो साउंड आ चुका है। तो इस तरह से आप इंस्टाग्राम के ड्राफ्ट में सेव रील्स के साउंड को वापस ला सकते हैं। आगे इस वीडियो के स्टार्टिंग में मैं आप लोग को बताया था कि जो यूट्यूब यूज करते हैं, इंस्टाग्राम अभी तक यूज नहीं करते हैं, उनके लिए मैं इस वीडियो के लास्ट में कुछ टिप्स बताऊंगा, तो वो क्या है जानते हैं। ठीक है, तो जो यूट्यूब यूज करते हैं और इंस्टाग्राम यूज नहीं करते हैं, तो यदि आप इन फ्यूचर इंस्टाग्राम यूज करते हैं तो आपको बहुत फ़ायदा होगा, आपको काफ़ी बेनिफिट होगा, क्योंकि आप अपने यूट्यूब वीडियो को इंस्टाग्राम के थ्रू प्रमोट कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री। क्योंकि आप यूट्यूब वीडियो के लिंक को इंस्टाग्राम के स्टोरी में लगा सकते हैं, जहां से कुछ नए ऑडियंस आपके इंस्टाग्राम स्टोरी के थ्रू आपके यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो इस तरह से आपको काफ़ी फ़ायदा होगा, काफ़ी बेनिफिट होगा। तो आगे आज की इस वीडियो में मैंने जो कुछ भी आप लोग को बताया, आई होप कि आप लोग को अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। फिर भी यदि किन्हीं का कोई क्वेरी, कोई क्वेश्चन हो, तो मुझे आप इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हैं, रिप्लाई अवश्य मिलेगा। मेरा इंस्टाग्राम आईडी का लिंक मेरे हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, वहाँ से इजीली आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, देन डीएम कर सकते हैं। आगे ये वीडियो आप लोग को कैसा लगा पक्का कमेंट कीजिएगा, और यदि थोड़ा भी अच्छा लगा होगा तो लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। और जो फर्स्ट बार ज्वाइन किए हैं मेरे यूट्यूब चैनल, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो अब इस वीडियो को करते हैं एंड, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, थैंक यू, जय हिंद।